वीवो का Y20 फ़ोन है, इसमें लगी है FRP। अनलॉक करेंगे, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले आगे बढ़ाएंगे ना आपको। सबसे पहले आपको वाईफाई कनेक्ट कर लेना है। वाईफाई कनेक्ट करने के बाद ऐड नेटवर्क में क्लिक करना है आपको। यहाँ पे आपको लिखना youtube.com, इस पर दबाए रखना है। यूट्यूब पर दबाए रखने के बाद आपको वेब सर्च पर क्लिक करना है। वेब सर्च पे क्लिक करते ही आप डायरेक्ट गूगल के पास यूट्यूब पे पहुंच जाएंगे। यहाँ पे आपको सर्च करना है वैन लॉन्ग बाईपास, वैनम बाईपास सर्च करना है आपको। फर्स्ट इंटरफेस पे क्लिक करना है आपको। 8.9 एंड्रॉयड वर्जन का गूगल अकाउंट मैनेजर इंस्टॉल करना है आपको। इसके बाद आपको FRP APK बाईपास डाउनलोड करना है। सबसे पहले आपको गूगल अकाउंट मैनेजर इंस्टॉल करना है। गूगल अकाउंट मैनेजर सबसे पहले इंस्टॉल करना है आपको। डन कर लेना। उसके बाद आपको FRP बाईपास APK डाउनलोड कर लेना। FRP बाईपास APK इंस्टॉल करेंगे। ओपन कर लेंगे। ये हमारा सपोर्ट नहीं ले पा रहा, बैक करेंगे, दोबारा डाउनलोड करेंगे। इंस्टॉल करेंगे, दोबारा ओपन करेंगे। ये हमारा ओपन नहीं हो पा रहा, बैक क्लिक करेंगे, दोबारा वैनम FRP बाईपास पे जाएंगे। यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है वैनम APK। इसको डाउनलोड करने के बाद आपको नीचे आ जाना, सेटिंग APK डाउनलोड करना। सबसे पहले आपको वैनम बाईपास इंस्टॉल कर लेना है। बाईपास FRP वैनम इंस्टॉल कर लेना आपको। उसके बाद आपको सेटिंग APK इंस्टॉल करना है। इसे ओपन कर लेना आपको। डेवलपर सेटिंग ओके, नीचे जाएंगे, प्राइवेसी में क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको सर्च करना है एडमिनिस्टर। एडमिनिस्टर हमारा नहीं आ रहा, बैक जाएंगे, एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे, ऐप मैनेजर में जाएंगे, गूगल प्ले सर्विस पे क्लिक करेंगे, कोई स्टॉप, बैक आएंगे, आपको पैटर्न पे क्लिक करना है। कोई भी आपको लॉक लगा लेना नया।
अगेन। ये हमारा पैटर्न लॉक लग चुका है। बैक करेंगे, सिंपली आपको रीस्टार्ट कर लेना फ़ोन। ये हमारा फ़ोन खुल चुका है। जो हमने लॉक ऐड किया था वो डालेंगे, आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे आपको लॉक डालना है जो हमने ऐड किया था। स्किप पे क्लिक करेंगे। ये हमारा अनलॉक हो चुका है FRP। ये देख सकते हैं। ये हमारा फ़ोन अनलॉक हो चुका है। आपको सेटिंग से दिखा देते हैं। मॉडल, ये देख सकते हैं हमारा V2029 है। एंड्रॉयड वर्जन 10 है।